ऑलराइट, गुड मॉर्निंग गाइस। तो अभी टाइम हो रहा है 4:45 और मैं पूरा तैयार हूँ और मैं आज जाने वाला हूँ केसी बीच, जो कि यहाँ से लगभग 200 किलोमीटर से। और कौन कौन सी चीजें मैं लेके जाने वाला हूँ एक बार दिखा देता हूँ। एक्शन कैमरा, एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड, हेडफोन्स, पावर बैंक, ये मेरा एक्शन कैमरा का चार्जर है, एक्स्ट्रा बैटरी, जियो फोन चार्जिंग केबल, ये मेरा DSLR का चार्जर है, ग्लव्स, हेलमेट, ये बैग है, इसमें मैंने सारे कपड़े डाल दिए हैं। तो ये सब पैक करके मुझे जाना है नवले ब्रिज के पास, क्योंकि वहाँ पे मेरा एक दोस्त आने वाला है। तो फिर वहाँ से हम लोग जाने वाले हैं चांदनी चौक मीटिंग पॉइंट है, इसलिए। ये है नवले ब्रिज, जहाँ पे मेरा एक दोस्त रुकने वाला था। अब वो कहाँ पे है? सॉरी भाई मुझे पता नहीं आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं, बट ये पूरा फॉग है। मतलब मुझे आगे कभी दिखाई नहीं दे रहा है, इंडिकेटर लगाना पड़ रहा है इसलिए। सो फाइनली हमारी राइड शुरू हो गई है, हमारी मतलब एवेंजर मोटरसाइकिल क्लब। मैं क्लब के साथ जा रहा हूँ आज। तो टाइम हो रहा है 6:15। कितने दिनों बाद सुबह सुबह राइड पे निकला हूँ। सुबह सुबह उठ के राइड पे निकलने की जो फीलिंग है ना भाई, हा माँ कसम, ऐसी फीलिंग कभी नहीं आएगी। इतना मस्त लगता है ना। ऊपर से ये फॉग, ऐसी ठंडी, ये तो पूरी ऑफरोडिंग हो रही है। और तेरी हम लोग अरे बाप रे बाप, हम लोग मुर्शी मानगांव इस रूट से जा रहे हैं। तो पूरा रोड ऐसा ही होने वाला है, सिंगल लेन, और रोड भी खराब है। हाँ, चंपू हो गया मैं। लगभग 30 किलोमीटर्स हो गए, 30-35 किलोमीटर्स, और पूरा फॉग है। ये देखो पूरा फॉग ही फॉग, पूरा फॉग। गाड़ी भी बहुत कम दिख रही थी, बस लाइट्स दिख रहे थे। और अभी हम लोग यहाँ पे ब्रेकफास्ट करने के लिए रुके हैं। तो बाइक्स भी बहुत सुंदर दिख रही है। झूठ नहीं बोलूँगा, ठंडी लगी, बहुत ठंडी लगी, और ठंडी है। तो मेरा पूरा शर्ट गीला हो गया है फॉग से। और बीच में रोड थोड़ा सा ख़राब था, एक 8-10 किलोमीटर के लिए रोड बहुत ही ख़राब था। कहाँ से बाइक डालूँ यही समझ में नहीं आ रहा था, इतना ख़राब था रोड। ऑलमोस्ट पूरा रूट ऐसे ही होने वाला है, सिंगल लेन रोड, हाईवे तो नहीं लगेगा। फिर ब्रेकफास्ट करते। तो यह है तामिनी घाट। इस घाट को हॉन्टेड बोला जाता है। आप लोग बताओ हॉन्टेड है कि नहीं है, मुझे तो नहीं पता बस। ओके गाइस, सो अभी हम लोग आ गए हैं जहाँ पे हम लोग स्टे करने वाले हैं, नीरज विसावा। और इसके ही पीछे बीच है, वहाँ पे बहुत नज़दीक है। लास्ट के 20-30 किलोमीटर्स बहुत ही ख़राब थे, मतलब अच्छा रोड था ही नहीं, पूरा ख़राब रास्ता था। उसमें भी एवेंजर ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अभी सबसे पहले फ्रेश होता हूँ, फिर बाद में मिलता हूँ। मुश्किल लग रहा है, देखो यहाँ तक, इसके बाद में मैनेज हो जाएगा। वो ना कांस्टेंट चलाना चाहिए, हाँ, इसके बाद में मैनेज हो जाएगा। ये बेल्ट के बाद मैनेज हो जाएगा। ओके गाइस, सो अभी हम लोगों का खाना वगैरह हो गया और अभी हम लोग आ गए बीच पे। वहाँ पर ये हमारी रूम। अभी यहाँ पे थोड़ी देर खेलेंगे, टाइम पे खेलेंगे ना, खेलेंगे। मैं तो भैया चेयर भी लाया, चटाई। सैम भाई हमारी चेयर लेके आए। बोला बैठना बैठूंगा, लेटना लेटूंगा। मुझे तो भीगना है, पानी में जाना है, खेलना है मुझे। ये देखो, ये सारे अपने बंदे, ये देखो, ये पूरा बीच अपना है, दूर दूर तक कोई भी नहीं है।
लेने वाला था DSLR या फिर ड्रोन, लेकिन DSLR लिया। उठ जाओ ना, ए यार उठ जाओ उमा भाई। एक्शन। ठीक है, तो मैं गेम समझा देता हूँ। सबको कार्डबोर्ड मिलेगा, ठीक है। सबके कार्डबोर्ड पे रैंडम नंबर्स है, मतलब चेक्स रहेगा अपना, जैसे नॉर्मल चेस बोर्ड होता है वैसा चेक्स रहेगा, और 1 to 100 के बीच में या 1 to 80 के बीच में आपको एक रैंडम नंबर्स दिखेंगे उसमें, ठीक है। किसी के इसमें 2 मिसिंग है, किसी के इसमें 10 मिसिंग है, ऐसे रैंडम नंबर्स है। बीच से आने के बाद हम लोग फिर टाइम पास किया, हम लोग खेले और बाद में फिर से बीच पे गए थे टाइम पास करने के लिए। हाय अथर्व, हाउ आर यू अथर्व? या हाय गाइस, हाय गाइस। तो ये हमारे उमा भाई, हमारे क्लब के एडमिन, इनके और सैम भाई की वजह से हम लोग बहुत अच्छी तरह से मना पाए हमारा वीकेंड, और राइड भी बहुत मस्त थी, इसलिए थैंक यू सो मच उमा भाई। ओह थैंक्स मैन, और ग्रेटफुल, थैंक यू। बहुत मज़ा आया, सब लोग थके हुए और अभी पार्टी वगैरह चल रही है, सब लोग खेल रहे हैं, खाना खा रहे हैं। थोड़ी देर बाद अभी फिर से खेलेंगे और सो जाएंगे।